फ्रांस ने अपना खतरनाक न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर ईरान के करीब भेज दिया है, लेकिन रुक जाएं, क्योंकि ईरान के पास भी एक खुफिया स्ट्रेटेजी मौजूद है। ये एयरक्राफ्ट कैरियर सुइज कैनाल से होता हुआ रेड सी में दाखिल होगा और फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के करीब तैनात किया जा सकता है। ये फ्रांस का वाहिद एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका नाम चार्ल्स डे गॉल है। ये एक न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कई साल तक बगैर रिफ्यूलिंग समंदर में रह सकता है। इसके साथ डिस्ट्रॉयर शिप्स, फ्रिगेट्स और जंगी बहरी जहाज भी होते हैं जो हर वक्त इसकी हिफाजत करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ ईरान की स्ट्रेटेजी इससे भी ज्यादा खतरनाक समझी जाती है और वो स्ट्रेटेजी है स्वॉर्म अटैक, यानी सैकड़ों ड्रोन्स, मिसाइल्स, फास्ट अटैक बोट्स और मुख्तलिफ डायरेक्शन से बैक वक्त हमले।